अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज असद अमीन आपकी खिदमत में हाज़िर है। तो आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। आज हम आए हैं, हमारे खेत में मूंजी की कटाई हो रही है। तो हम देखते हैं कि क्या सूरत हाल है, और जो हमने कटाई के लिए जिन लोगों को लगाया वो उन्होंने कहाँ तक पहुँचे जी, आपको भी दिखाते हैं। जी, ये आप देख रहे हैं मेरे पीछे, ये कटाई हो चुकी है। और ये देखें, ये कटाई हो चुकी है, ये देखें। और अभी हम आपको दूसरी तरफ लेके चलते हैं। और जी, तो अभी हम जा रहे हैं और आपको दिखाते हैं। जी, ये देखें, ये यहाँ तक पहुँच गए हैं। वो बंदा अभी वो बना रहा है जिसके ऊपर वो मूंजी की फंडाई करेगा। और ये देखें, ये अभी काट रहे हैं। ये यहाँ तक थोड़ी सी बची है, और फिर इसके बाद इसे फंडाई करेंगे इसकी। ये अब देख रहे हैं, ये तमाम तरह काटी हुई है जी। ये भी यहाँ तक कटाई हो चुकी है। और ये जो ड्रम पड़ा है इसके ऊपर इसकी फंडाई करते हैं। असल में क्या है कि इसकी कटाई अलहदा से हो रही है और उसकी कटाई अलहदा से हो रही है। वो एक और है कार है जो उसकी कटाई कर रहा है, और इसकी एक और कार कर रहा है। ये अभी तक यहाँ तक ही काटी गई है, और यहाँ इस ड्रम पर इसकी ढलाई की गई है। और अब हम आपको तान दिखाते हैं कि क्या तान का क्वालिटी क्या है और क्या रंग क्या है इसका जी। अब हम तान को देखते हैं। जी, माशाल्लाह से हमारे धान बहुत साफ़ पके हैं। लोगों के धान काले हो गए थे। तो आप देख सकते हैं, ये कैमरे में आप देख सकते हैं कि धान बिल्कुल साफ़ पका है, इसमें कोई एक दाना भी काला नहीं है। तो ये बीमारी से बच गए थे। तो ये माशाल्लाह अल्लाह का करम है कि ये ठीक पके, इन्हें कोई बीमारी नहीं पड़ी, बिल्कुल ठीक रहे हैं और माशाल्लाह से अच्छा झाड़ देंगे। ठीक है जी। तो ब्रेक आ गई। अभी ये बंदा अब छुट्टी करने लगा है। इन्होंने कटाई करने के बाद, झाड़ने के बाद धान को अब ये छुट्टी करने लगा। और उसके बाद क्योंकि अब जुमे का आज दिन था, इसलिए आज इतनी को कटाई हुई है। तो इस वजह से अब ये जो तोड़े हैं उनमें डालेगा इन तमाम तर धान को, मुंजी को जो इसने कटाई की है, अब ये इसमें डाल रहा है। तो मैं भी साथ में इसकी हेल्प करूँगा। अब मैं भी इस बंदे की साथ में हेल्प करने लगा हूँ। और ये थोड़ा पकड़ देखते हैं।
पहले क्या था काम ठंडे में क्या था इधर जी। तो आज का व्लॉग होता है ख़त्म यहाँ पर और मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।